दोस्तों यह है वीडियो एडिटिंग का एक बेहतरीन पीसी कोर i7 14 जनरेशन 14700K प्रोसेसर के साथ Z790 मदरबोर्ड के साथ। ये मशीन भाई साहब के लिए बनी है। ये आए हैं उन्नाव से। वीडियो एडिटिंग में इस मशीन की परफॉर्मेंस बहुत ज़बरदस्त, 1 घंटे का रेंडर 6 मिनट के अंदर। वीडियो एडिटिंग का डाटा, वीडियो एडिटिंग का पीसी अगर आप भी लेना चाहते हैं तो ऑफिस पे आकर के लेके जा सकते हैं, या चाहते हैं घर बैठे पार्सल से मंगवाना तो उसकी भी सुविधा उपलब्ध है। वीडियो एडिटिंग का डाटा और पीसी दोनों हमारे पास से मिल जाएंगे बिल्कुल लेटेस्ट जनरेशन 2025 के साथ। अधिक जानकारी के लिए आपको नंबर यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा, व्हाट्सएप या कॉल कर लीजिएगा।